फर्स्ट यezdi गाड़ी का गियर देखो कैसे First. डाला है। फर्स्ट गियर डाला है सेकंड अभी सेकंड गियर डाला है उन्होंने। थर्ड गियर टॉप अभी 4 गियर डाला है। कैसा गियर पड़ता है वो भी आपको दिखाया सर ने। बहुत अच्छा इन्फॉर्मेशन मिला है yezdi गाड़ी के बारे में। पूरा इंजन खोल के आपके लिए न्यूट्रल कैसे होता है वो भी दिखा रहेगा। तो क्या है अंदर ये जो रहता है वो घूमता है। देखो ये गियर डालने के लिए अपन इधर से गियर डालते हैं, इससे ऊपर नीचे होता है वो। पूरा अभी वर्किंग कर रहे हैं मशीन। त्याची पिन बिअरिंग ह्याच्यामध्ये हां त्याची कनेक्ट क्रँकची पिन बिअरिंग इंजन साईड बिअरिंग ऑइल सिल्किट म्हणजे आपलं 90% सगळं सगळं 99% सब न्यू हो गया। 99% अपना गाड़ी पूरा न्यू हो गया। इधर देखो। ये देखो सब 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 चकाचक करके लाया है। हमने जाके वो सब करके लाया है। बीच बीच में जो अपना जो नट बोल्ट का जो कुछ सेटिंग था ना वो भी बराबर नहीं था वो भी। बोला अभी मशीन ऐसा रहता है, वर्किंग कैसा करता है वो अभी आपको दिखाया है। गियर कैसा पड़ता है yezdi गाड़ी का दिखाया है। ये वाला इससे पता चलता है। ये जो है इधर गियर रहता है, ये ऊपर नीचे होता है, तभी गियर जाता है अपना।